कभी साइकिल और बैलगाड़ी पर सैटेलाइट के पार्ट्स ट्रांसपोर्ट करने से लेकर चंद्रयान 1 हैज कमेंस्ड इट्स जर्नी, अब तक के अपने सबसे एम्बिशियस मिशन तक इंडिया इज गोइंग फॉर द मून टुनाइट। कई विफलताओं पर विजय पाकर चंद्रयान 2 पिछले 48 दिनों से चंद्रमा के रास्ते पर है, लेकिन क्या चंद्रयान 2 आज रात की अग्नि परीक्षा को पार कर पाएगा? From the 30 kilometer to landing, that will take about 15 minutes. It's going to be the most terrifying because it is the most complex mission ISRO has ever undertaken. कहानी है ISRO के सबसे बड़े मून मिशन की, कहानी है चंद्रयान 2 की फ्लाइट। अंतरिक्ष के रहस्यों ने हमें हमेशा ही आकर्षित किया है, इससे जुड़े सवालों ने ही इम्पॉसिबल को भी पॉसिबल बनाया है, जैसे कि इंडिया की ये आवाज जो अंतरिक्ष में सफर कर रही है। कहानी है 1977 की, जब अमेरिका के स्पेसक्राफ्ट वॉयेजर में एक गोल्डन रिकॉर्ड भेजा गया। इस गोल्डन रिकॉर्ड में मोजार्ट बेथोवन के म्यूजिक के साथ साथ शामिल है केसरबाई केरकर का ये गीत। ये सवाल जात कहां है? ये गोल्डन रिकॉर्ड इस उम्मीद में बनाया गया कि अगर वॉयेजर कभी एलियन लाइफ से टकराए तो एलियंस को मानव जाति से जुड़े सवालों के जवाब मिल सके। चलते चलते वॉयेजर हमारे सौर्य मंडल के भी बाहर जा चुका है और केसरबाई केरकर की आवाज अंतरिक्ष में अमर हो चुकी है। लेकिन ये सवाल बहुत महत्वपूर्ण है, जात कहां हो? शायद यही वो सवाल था जिसके जवाब की खोज में डॉक्टर विक्रम साराभाई ने 1962 में इंडिया के स्पेस रिसर्च प्रोग्राम की शुरुआत की। ये चर्च देख रहे हैं, ये इंडिया का पहला मिशन कंट्रोल रूम था। जवाबों की खोज में आर्यभट्ट, इंडिया का पहला सैटेलाइट 1975 में लॉन्च किया गया और 1984 में राकेश शर्मा स्पेस में जाने वाले पहले इंडियन बने। ऊपर से भारत कैसा दिखता है आपको? अंतरिक्ष के सवालों को सुलझाने में अगले 2 दशकों में हमने कईयों को पीछे छोड़ दिया। फिर आया मौका 2008 में, जब इंडिया ने अपना पहला मेगा मिशन चंद्रयान 1 को अंजाम दिया। और आज चंद्रयान 1 के 11 साल बाद इंडिया के स्पेस रिसर्च हिस्ट्री का सबसे बड़ा दिन, आजादी के 72 सालों बाद हम चांद पर उतरने की तैयारी कर रहे हैं। कहानी है ये चंद्रयान 2 की। तो आज हमारे पास इस सवाल का जवाब है। आज रात अगर आपसे कोई पूछे कि जात कहां हो, तो उनको कहिएगा वी आर गोइंग फॉर द मून टुनाइट। आज रात हम चांद पर जा रहे हैं। I have Dr. Jerry Leninger here with me. Thank you so much for being here. Fabulous to be on the planet with you, Gaurav. Thank you. On this particular planet. Because you have spent a considerable time not on this planet. Off the planet. As a matter of fact, I wrote a book called Off the Planet, and you know, you got that grand view of the world, and that's what that spacecraft has. And I've already seen some of the beautiful photos that the orbiter itself has sent back of the moon and of the Earth. And what a world we live in. That's right, we're going to the moon. India is making history tonight. जी हाँ, मून के साउथ पोल पर
पहला देश जो पहुंचेगा वहां पर. That's right. I know you're a big fan of this mission. You're a big fan of ISRO. What for you is so special about Chandrayaan 2, about this mission? Well, first of all, it's not just India. It is India doing this mission. It's the brain power of India, the determination of India. But I just want everyone to know that the whole world is pulling for this, because this is human beings, you know, bringing out the best in us and doing difficult things. And India is leading this. They built all parts of it. They're controlling it. And I would just say, I guess, from representing the United States, I guess, we are, you know, keeping our, we're biting our fingernails, and we're nervous, and we are hoping for success, because this moves the knowledge base of the moon, of operating on the moon, of landing, of orbiting, all the very clever things that are accomplished in this mission. It makes it better for all mankind. You know, in my case, I'm used to fly jets off aircraft carriers, and then I'm up with two Russian cosmonauts for 5 months. And you find out, when you look at the big picture, that we're all the same, we all have the same aspirations, we all have the same, you know, humanness in us, and we pull for each other and we try to move mankind forward. Be positive. All right, from Bengaluru now, I've got Sandhya Ramesh with me. Wo hai senior assistant editor of science, the Print India. Wo ISRO ke center pe hai Bengaluru mein. Sandhya, thank you so much for joining us. Mera pehla sawal aapse, koi nayi taazi bataiye wahan se, koi update to bataiye mission control se. Thanks, Gaurav. Yeah, actually, all of us are extremely excited. The atmosphere is very electric, and it's a cold, damp night, but everyone seems to be quite calm and excited. Bahut positivity hai. Aur hum bhi abhi updates ke liye wait kar rahe hain yahan pe. Kis cheez ke baare mein hame batana chahenge aap? So basically, Chandrayaan 1 jo thi, that was a skeletal mission. So it was a tech demonstration. So wo mission ne kya accomplish ki? It tried to demonstrate and it showed that India can successfully insert a spacecraft into lunar orbit. Abhi Chandrayaan 2 jo hai, wo usse thoda zyada sophisticated hai. Apart from orbiter, obviously, as you know, there's also lander and rover. So this definitely the primary objective is to land on the moon, but usse zyada thode aur sophisticated science instruments bhi hai. To humko zyada science results bhi aayenge isse. Excellent. Sandhya, thank you so much. We will keep coming back to you. To kya hai ye 15 minute dehshat ke? What exactly is this 15 minutes of terror? Let's have a look. 2, 1, 0. पिछले 48 दिनों में चंद्रयान 2 पृथ्वी से चांद तक की दूरी तय कर चांद की सतह के बहुत ही करीब पहुंच चुका है, लेकिन इसकी अग्नि परीक्षा, वो आखिरी 15 मिनट अब भी बाकी है. वही 15 मिनट जिसे इसरो के चेयरमैन डॉक्टर के सिवन भी 15 मिनट्स ऑफ टेरर कहते हैं. यही वो 15 मिनट हैं जब चंद्रयान 2 का लैंडर विक्रम लूनर ऑर्बिट से चांद के साउथ पोल पर उतरने की कोशिश करेगा. 30 किलोमीटर दूर से लैंडिंग के लिए रफ्तार कम की जाएगी. इसमें लगभग 15 मिनट लग जाएंगे, और ये 15 मिनट हम सबके लिए शायद सबसे डरावने 15 मिनट होने वाले हैं. सबसे पहले लैंडर विक्रम 39 किलोमीटर से 110 किलोमीटर के लूनर ऑर्बिट में पहुंचेगा, यानी सबसे नजदीकी पॉइंट पर चांद से महज 39 किलोमीटर और सबसे दूर 110 किलोमीटर. इस वक्त लैंडर विक्रम की रफ्तार 6000 किलोमीटर प्रति घंटे से भी ज्यादा होगी. करीब 10 मिनट बाद विक्रम चांद की सतह से महज 7.4 किलोमीटर ऊपर होगा, और अब उसकी रफ्तार घटकर लगभग 500 किलोमीटर प्रति घंटे हो जाएगी. तेजी से चांद की तरफ बढ़ता हुआ विक्रम 3 मिनट बाद चांद की सतह से महज 100 मीटर ऊपर होगा, जहां से विक्रम अपनी लैंडिंग साइट का निरीक्षण करेगा. अगर सब कुछ प्लान के मुताबिक चला तो 13 सेकंड के बाद विक्रम चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंड कर एक नया इतिहास रचेगा. इंडिया चंद्रमा के साउथ पोल पर लैंड करने वाला पहला देश बन जाएगा.
विक्रम की लैंडिंग के लगभग 4 घंटे बाद रोवर प्रज्ञान चांद की धरती पर पहला कदम बढ़ाएगा। प्रज्ञान के पहियों पर अंकित अशोक स्तंभ के साथ चांद की सतह पर इंडिया अपनी छाप छोड़ देगा। रोवर प्रज्ञान अगले 14 दिनों तक चांद के सतह की जांच करता रहेगा और फिर लैंडर और रोवर दोनों ही चांद की सतह पर हमेशा के लिए छोड़ दिए जाएंगे। Okay, this is a little scary, Jerry, for me. I have not been there. You've been part of a lot of critical missions. How scary is this? How dangerous? How risky is this? You know, it's the critical part, as they mentioned. And I guess I'm thinking my own coming back from orbit. So we're going Mach 25 around the Earth, 25 times the speed of sound. That's what the little symbol here is. And you have the atmosphere of the Earth. So when you think of a space shuttle or any spacecraft coming in that you've seen films of, you see the big fireball because you're picking up all the friction. And you have to do basically the same thing. We sort of have 45 minutes of terror every time we come in, and we have to hit the runway at the Kennedy Space Center down in Florida on altitude of precisely 220 knots. Wow. But you have the atmosphere to help slow you down and the friction. In this case, the moon has no atmosphere. So that rover and the lander right now has to decelerate. Right now it's going maybe 30 or 40 times the speed of a fastest aircraft here on Earth. So it is going fast, and you really have to decelerate it. No atmosphere, so you're not gonna have a fireball. You're not gonna hear it. If you were sitting on the moon right now, you would not hear anything because it's a vacuum of space there. Yeah. And the sky is very black because of no atmosphere. So if you watched it, you could be over here, you know, doing an experiment. It could land 10 feet from you, and you will not hear a thing because the sound wave would not conduct. So it's kind of a freaky, crazy, like, wow kind of thing, bring that lander down from that speed. You know, and as discussed, you've got to do it in various steps, very methodically. It's been well thought out, and it's very autonomous. And the people at the control center are just going to be nervous because they can't do much. But it'll do it. It's just too much of a delay. It'll do it. There's nothing to be worried about. It's going to be just fine. 2, 1, 0. भारत का अब तक का सबसे ambitious lunar mission, चंद्रयान 2, आज रात चंद्रमा की सतह और इतिहास दोनों के दरवाजे पर दस्तक देने को तैयार है। लेकिन इससे पहले कि भारत स्पेस रिसर्च में एक नया आयाम कायम करे, चंद्रयान 2 के अब तक के सफर पर एक नजर। 22 जुलाई 2019 को इंडिया के सबसे पावरफुल रॉकेट GSLV MK3M1 ने चंद्रयान 2 को पृथ्वी के पार्किंग ऑर्बिट में पहुंचाया। अगले 3 हफ्तों में 5 अलग-अलग ऑर्बिट रेजिंग शिफ्ट्स की मदद से चंद्रयान 2 को पृथ्वी के ग्रेविटेशनल पुल से दूर और चंद्रमा के करीब लाया गया। 14 अगस्त को इस मिशन ने एक अहम पड़ाव पार किया जब साइंटिस्ट ने ट्रांस लूनर इंजेक्शन की प्रक्रिया को अंजाम देकर चंद्रयान 2 को लूनर ऑर्बिट में पहुंचाया। इस प्रक्रिया में कुछ कॉम्प्लेक्स मनूवर ऑफ थ्रस्ट्स की मदद से चंद्रयान 2 को चांद की विपरीत दिशा में रीओरिएंट किया गया। साथ ही रेट्रो थ्रस्टर्स की मदद से चंद्रयान 2 की रफ्तार पर भी ब्रेक लगाया गया, सो दैट चंद्रयान 2 कुड स्लो डाउन एंड नॉट जस्ट जिप पास द मून। अगले कुछ दिनों में 5 लूनर बर्न्स की मदद से चंद्रयान 2 को चांद के और करीब पहुंचाया गया। अगले 10 दिनों तक चंद्रयान 2 का एक और क्रूशियल फेज रहा जब चंद्रयान 2 ने लूनर सरफेस के साउथ पोल पर लैंडर विक्रम के लैंडिंग साइट का सर्वे किया। मिशन के इस पड़ाव पर चंद्रयान 2 का ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर एक साथ लूनर ऑर्बिट में चक्कर काट रहे थे। लेकिन 2 सितंबर की सुबह लैंडर विक्रम ऑर्बिटर से अलग हो गया और चंद्रमा की सतह की तरफ बढ़ने लगा। लैंडर विक्रम फिलहाल चंद्रमा के बेहद नजदीक है।
और कुछ ही देर में कॉम्प्लेक्स मनूवर्स जैसे कि रफ ब्रेकिंग और फाइन ब्रेकिंग की मदद से चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करने की कोशिश करेगा। इसरो मिशन कंट्रोल से हम आपको लाइव विजुअल्स दिखा रहे हैं। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी भी वहां पर पहुंच गए हैं। लैंडिंग से अब हम आधा घंटा दूर हैं, सिर्फ आधा घंटा, आधे घंटे से भी कम इनफैक्ट। ऑर्बिटर से विक्रम जो है लैंडर वो डिटैच होगा और फिर चांद की सतह पर साउथ पोल पर पहुंचेगा और इसके साथ भारत बनेगा सबसे पहला देश जो मून के साउथ पोल पे लैंड किया है। दैट्स राइट भाई, तीन हिस्से हैं इस मिशन के। जी हाँ, देयर थ्री पार्ट्स। आइए आपको दिखाते हैं कि थ्री पार्ट्स क्या हैं। देयर इज एन ऑर्बिटर, देयर इज अ लैंडर एंड देयर इज अ रोवर। तो आइए एक नज़र उन पे डालते हैं और उसके बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो सबसे पहले है ये ऑर्बिटर। अभी ऑर्बिटर का जो वजन है वो 3 नैनो गाड़ियां का है, जस्ट 3 नैनो कार्स। इट इज ओनली 2,379 किलोग्राम्स। बहुत ही हल्का है ये कंपेयर्ड टू यू नो अदर सेलेस्टियल थिंग्स दैट वी सेंड इनटू ऑर्बिट। इट्स क्वाइट लाइट। तो ये है ऑर्बिटर। फिर ऑर्बिटर से आया विक्रम, जो विक्रम है लैंडर जो डिटैच हुआ और अब कोशिश कर रहा है चांद की सतह पर लैंड करने की अगले कुछ मिनटों में। तो विक्रम इज नियरली एज हैवी एज 10 सुमो रेसलर्स। भाई सुमो रेसलर थोड़े भारी होते हैं, 150 किलो के होते हैं। तो आप अगर तीन देख ले तो करीब 1,500 किलो का है ये लैंडर। और फिर देखते हैं रोवर, इसमें से निकलेगा एक रोवर। अगर आप रोवर को देखें तो इट्स ऑलमोस्ट लाइक अ रिमोट कंट्रोल्ड कार, राइट, जैसे रिमोट कंट्रोल गाड़ी होती है जिससे बच्चे खेलते हैं। और ये 27 किलो का है, बहुत ही हल्का, जो आपका वजन होगा जब आप 10-12 साल के होंगे। तो ये इतना हल्का है, 27 किलो का हल्का है, पर इसको हल्के में बिल्कुल मत लीजिएगा आप, क्योंकि मून के साउथ पोल पर ऐसी रिसर्च तो ये रोवर ही करेगा। तो असली रिसर्च करेगा और तगड़ी रिसर्च करेगा। Put in now pays off. Yeah. And so a lot of upfront planning, a lot of using the knowledge that we already gained. You were talking about the small rover that comes out. Yeah. You know, the miniaturization of electronics is miraculous. 27 kilograms, it's so light. Yeah, it's almost like a remote control car. It's like a heavy remote control car. And it is. And it's ingenious how it's going to move. It moves, you know, slower than a snail. It just barely moves. Now during that time, you'll get the image back. People in mission control will be able to, you know, adjust things, but it just turns those 6 wheels differentially in order to turn. It doesn't have a steering wheel. Yeah. You just move the wheels at different speed. You know, so it's all ingenious. It's all incredible brain power to put this stuff together. And so we all, you should be on the edge of your seat because this is exciting stuff. I'm so happy you're here. Because I'm like a kid in a candy store. I have so many questions. Itne sare sawal hain, bhai. Why is it so important? The landing on the South Pole. आइए एक नजर डालते हैं। चंद्रयान 2 में सबसे अलग बात यह है कि इसका लैंडर चांद के दक्षिणी ध्रुव के पास उतरेगा और वो ऐसी जगह है जहां पहले किसी स्पेसक्राफ्ट ने खोजबीन नहीं की है। रूस और अमेरिका के सभी स्पेसक्राफ्ट चंद्रमा के इक्वेटोरियल बैंड और उससे कुछ ऊपर ही रहे हैं। और फिर चीन ने चंद्रमा के दूसरे हिस्से पर एक चांगा मिशन भेजा, इसलिए इस हिस्से में अब तक ज्यादा खोजबीन नहीं हुई है। चंद्रयान 1 ने दक्षिणी ध्रुव पर वाटर आइस की खोज की थी। चंद्रयान 2 से हमें ये भी उम्मीद है कि हम वहाँ मौजूद वाटर आइस के बारे में ज्यादा जानकारी हासिल कर पाएंगे और अपने अनुमान से कहीं ज्यादा आइस ढूंढ पाएंगे। अभी फौरन तो नहीं, लेकिन भविष्य में कभी आने वाले वक्त में चांद पर इंसान बसा तो वो ऐसी जगह ही बसेगा जहाँ कुदरती तौर पर भारी मात्रा में पानी मौजूद हो। ऐसी सबसे अच्छी जगह चंद्रमा का दक्षिणी ध्रुव वाला इलाका है। ये पानी की खोज का एक अभिन्न हिस्सा है। ऑर्बिटर और विक्रम लैंडर दोनों के द्वारा कैमरे बारीकी से चांद की मैपिंग करेंगे और चांद की सतह पर अगर खनिज और पानी है तो उसका भी पता लगाने की कोशिश करेंगे। चंद्रयान 2 में एक उपकरण है जो 16 एक्सरेज को नापेगा। एक ऐसा उपकरण भी है जो जमीन के अंदर खोजबीन करेगा। एक और उपकरण चांद के हल्के वायुमंडल यानी एक्सोस्फीयर को नापेगा। ये उपकरण चंद्रयान 1 के उपकरणों से बहुत अलग हैं, इसलिए हमें नई और बेहतर जानकारियां मिलने की उम्मीद है। दुनिया भारत के चंद्रयान 2 से हासिल होने वाली जानकारियों के इंतजार में है, जिससे भविष्य में चांद पर दोबारा जाने वाले दूसरे देशों के अभियानों में भी जरूर मदद मिलेगी।
The early Apollo one was to figure the distance to the moon, but now we're very precisely trying to figure out the height of the craters and everything else. And by the way, some of those craters, you know, this landing, you've got to miss those two craters. It's trying to land between two craters. दो craters के बीच में जो है वो विक्रम land करेगा. तो crater से बच के, क्योंकि crater जो है वो मतलब सोचिए कि road में अगर बहुत बड़ा गड्ढा, right? It's like a pothole. Well, it's a pothole, but on the side of it, because there's no atmosphere, that all the regolith has been built up. And some of that regolith, if you want to call it mountains on the side of a crater, is about the half the height of Mount Everest. Wow. Half the height of Mount Everest. So these are some big mountains, if you will, coming up. And then you got big boulders. And so you've got all those challenges. And so if you can map the moon very accurately and figure out exactly the height of these things and the depth of the craters, down the line, the United States, for example, is trying to get a human mission to the moon in 2024. We need that information to pick the right landing site because we might not have the capability that this lander has, which is the ability to change directions and find a good landing spot based on all the sensors it has. Interesting baatein batane ke liye hamare saath ek bahut hi interesting mehman hai, Shrijan Pal Singh, Delhi se. Ab ye Dr. APJ Abdul Kalam ke advisor reh chuke hain aur unke intern bhi reh chuke hain. Bahut samay bitaya hai unke saath. He spent time with one of the most interesting minds India has ever produced. My God, Shrijan, how many questions? I don't know where to start. Kahan se shuru kare? Right now, whatever questions you have, let's start. It's a monumental day. चलिए सबसे पहले सबसे बेसिक सवाल आपसे पूछते हैं, हम चांद पर क्यों जा रहे हैं? देखिए, चांद एक बहुत ही विचित्र बॉडी है. ये जानना जरूरी है कि चांद की उत्पत्ति कहाँ से हुई थी. तो जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई लगभग 4.5 अरब साल पहले, 4.5 बिलियन लगभग साल पहले, चांद उसी समय बन गया था. जो पॉपुलर थ्योरी ये है कि एक मार्स के साइज का एस्टेरॉइड उस नई नवेली बनी अर्थ पे टकराया और उससे जो टकरा करके जो पार्टिकल्स निकले वो अर्थ के चारों ओर आ गए और वो धीरे धीरे एक साथ होकर के चांद बन गए. तो चांद पृथ्वी की एक बहुत पुरानी फोटोकॉपी है और पृथ्वी पे जितना भी कुछ होता है, टेक्टोनिक फोर्सेस होते हैं, नदियां बह रही हैं, हवाएं चल रही हैं, जिसकी वजह से जितना भी पृथ्वी पे पुराने चिन्ह होते हैं वो खराब हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं. बट चांद पे कोई हवा नहीं है, कोई नदियां नहीं बह रही हैं, इसलिए वो फोटोकॉपी एकदम प्रिजर्व्ड है. तो जब हम चांद को स्टडी करेंगे तो हम 4.5 अरब साल पुरानी पृथ्वी को भी स्टडी कर रहे हैं. पहला रीजन ये है. दूसरा रीजन ये है, फ्यूचरिस्टिक है. अभी शायद इस चंद्रयान 2 में नहीं है, लेकिन आने वाले समय में ये बहुत बड़ा एक एस्पेक्ट होने वाला है और जिसकी वजह से चाइना भी बहुत इंटरेस्टेड है चांद पे. और चांद पे एक पदार्थ है जिसका नाम है हीलियम 3. वैसे तो हीलियम 3 सूरज से फ्रीली निकलता रहता है, सूरज की वेव्स के साथ निकलता रहता है, लेकिन पृथ्वी पे चूंकि एक चुंबकीय मैग्नेटिक फील्ड है, इसलिए ये सारा हीलियम 3 धरती पे आने के बजाय वापस स्पेस चला जाता है. चांद पे ऐसा कुछ भी नहीं है. 4.5 अरब साल तक हीलियम 3 उस पर डिपॉजिट हुआ है और पृथ्वी के मुकाबले 1 मिलियन टाइम से भी ज्यादा, मतलब 10 मिलियन टाइम ज्यादा. सो इतना सारा वहां पे हीलियम 3 है और माना जा रहा है कि 1.1 मिलियन टन्स ऑफ हीलियम 3 अवेलेबल है. अगर 8 टन हीलियम 3 हम निकाल लें, 11 लाख टन अवेलेबल है, 8 टन निकाल लें, इससे हम भारत की एक साल की ऊर्जा पूरी कर सकते हैं. ऑफ कोर्स इसके लिए न्यूक्लियर फ्यूजन टेक्नोलॉजी हमें इजाद करनी होगी. और मेरे ख्याल में तीसरा कारण जो सब जानते हैं वो यह है कि हम मानव जाति को चांद तक ले जाना चाहते हैं. अब किन्हीं कारणों से, स्टीवन हॉकिंस ने भी कहा था कि अर्थ इज अ गुड प्लैनेट टू लिव, लेकिन ऐसा हो सकता है कि किन्हीं कारणों से हमें दूसरे प्लैनेट के लिए सेफ्टी के नजरिए से भी जाना पड़े. सो चांद वो चीज बनेगा. और चांद, डॉक्टर कलाम जैसे कहते थे कि अर्थ, मून, मार्स, इन तीन का कॉम्प्लेक्स बनेगा. आने वाले समय शायद हम चांद से रॉकेट्स लॉन्च करेंगे, वहां ग्रेविटी कम है. सो चांद एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव है, एक नई शुरुआत है और आने वाले 30-40-50 सालों में जब हमारे आने वाली जनरेशन हमें लुक बैक करेंगी, देखेंगी, तो चंद्रयान 2 उसमें एक सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा कि भारत वो देश था जिसने चांद के दक्षिणी ध्रुव में पहली बार प्रवेश किया. कठिन मिशन है, इक्वेटर पे लैंड करना आसान होता है, दक्षिणी ध्रुव में रोशनी नहीं पड़ती है, सब ठंडा रहता है, सब फ्रोजन रहता है, इसलिए हम मुश्किल जगह जा रहे हैं. मुश्किल जगह इसलिए जा रहे हैं बिकॉज हम मानव जाति को एक नई नॉलेज देना चाहते हैं.
तो इसके लिए मैं कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ इसरो में सभी साइंटिस्ट को, सभी इसरो की लीडरशिप को। और मुझे याद है 2009 में जब इसरो की टीम आई थी चंद्रयान 1 लेकर के डॉक्टर कलाम के बारे में, तो उन्होंने कहा था कि मुझे पूरा यकीन है कि तुम लोग किसी दिन तिरंगा फहराओगे चांद पर, और आज वो दिन आने वाला है। वाओ, बिल्कुल। तो बाय द वे आई लव्ड इट, आपने जो सारे पॉइंट दिए और मैं समझ सकता हूँ कि ये बिल्कुल आपके जहन से आया, सो यू रियली लिव एंड ब्रीद एवरीथिंग दैट्स स्पेस ऑब्वियसली। पर अभी चलिए ताली बजाते हैं मिशन कंट्रोल के लिए, वी गेटिंग लाइव पिक्चर्स। मुझे जो अच्छी बात लग रही है, एवरीबॉडी इज रियली काम, राइट? एवरीवन इज काम। इनको पता है ये लोग इस मोमेंट के लिए इतने महीनों से, इतने सालों से इस मोमेंट के लिए जी रहे हैं, और जब ये मोमेंट आ रहा है इनके ऊपर, तो इसको आई थिंक अपने दिमाग में काफ़ी बार ये लोग प्ले कर चुके हैं, इसीलिए बिल्कुल ठंडे मिजाज से, आराम से, बिल्कुल आराम से दे आर प्रोसीडिंग। द लाइव विजुअल्स, देयर यू गो, द डिसेंट हैज स्टार्टेड ऑफिशियली एट दिस मोमेंट, द डिसेंट हैज स्टार्टेड। विक्रम ने उतरना शुरू कर दिया है यहाँ पर, तो पहली ताली उसके लिए बजी है कि प्रॉपर डिस्कनेक्शन हो गया, और मतलब अब वो उतरना शुरू हो गया है वहाँ से विक्रम, और चांद की सतह पर 15 मिनट में वो लैंड करेगा। ये हैं वो 15 मिनट दहशत के, बट ऑफ कोर्स दैट्स द फर्स्ट स्टेप, सो दिस इज द फर्स्ट स्टेप, वेरी एक्साइटेड, इट्स गोइंग टू द मून, वी गोइंग टू द साउथ पोल, इंडिया इज मेकिंग हिस्ट्री टुनाइट, आई एम गेटिंग रियली एक्साइटेड, बट दिस इज, देयर्स फोर इंजन्स फायरिंग नाउ एंड टू बैलेंस दोस इंजन्स इज नॉट एन इजी टास्क, एंड फॉर दोस इंजन्स टू स्टार्ट अप, यू नो इट्स नॉट दैट लॉन्ग अगो व्हेन वी कुड नॉट रीस्टार्ट एन इंजन इन स्पेस, सो दिस दीस इंजन्स आर वर्किंग, it's not tumbling, obviously people are clapping in mission control, it's all good signs, so these it's are looking all good, good signs. It's like what you were saying about docking as well, which is slowly just reaching, hovering, looking, it's almost like reversing a car into a crowded car park, right? That's how you do it, you stop, you look, you check your mirror, yeah, but you're starting really quickly, so again you're going about 40 times the speed of an aircraft. And so now they're going to get it down to about 7.2 kilometers off the surface, and at that point those four engines will stop, and then you do a more precise navigation and use two engines to get down the next step. Yeah. So you do it step, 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 hover, you have to pitch over, you know, you've got lots of maneuvers, but right now this 10 minutes of firing the engines, they have to work perfectly and all four have to be in perfect balance. संध्या से कुछ नॉलेज लेते हैं हम, संध्या रमेश जो हमारे साथ हैं मिशन कंट्रोल बैंगलोर में। आई हम एक्चुअली क्या करते हैं कि 8 मिनट आगे जाते हैं समय में और कहते हैं कि ये सक्सेसफुल लैंडिंग हो गई है। सक्सेसफुल लैंडिंग के बाद, जब विक्रम सक्सेसफुली लैंड होंगे, उसके बाद हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं संध्या? अभी हम द इंफॉर्मेशन वी हैव इज दैट लैंडिंग होने के बाद फॉर ऑलमोस्ट 4 आवर्स रोवर बाहर नहीं आएगा तब तक, बट व्हाट विक्रम विल डू इज दैट विक्रम वहाँ पे अपनी हेल्थ चेक्स करेगा फॉर अ वाइल, एंड देन व्हेन एवरीथिंग इज फाउंड टू बी स्टेबल वो अपने पेलोड्स डिप्लॉय करेगा। अभी विक्रम पे बहुत इंटरेस्टिंग पेलोड्स है, देयर आर टोटल ऑफ 4, तो इट विल डिप्लॉय द, देयर इज अ पेलोड दैट विल डिग इनटू द लूनर रेगोलिथ, तो उसको डिप्लॉय करेगा और साइस्मोमीटर को डिप्लॉय करेगा। वो सब खत्म होने के बाद मे बी एट 5:55 AM, विक्रम विल ओपन इट्स फ्लैप, उसका जो फ्लैप है हैच, इट इज फोल्डेड आउटसाइड, तो वो ऊपर लिफ्ट होगा एंड देन इट विल कन्वर्ट इनटू अ रैंप, और उसके बाद प्रज्ञान रोवर उस पर डिसेंड होगा। डिसेंड होने के वक्त उसके पहले प्रज्ञान के सोलर पैनल्स डिप्लॉय होंगे, एंड देन वंस इट बिकम्स एनर्जाइज्ड इट विल देन स्टार्ट डिसेंडिंग ऑन टू द लूनर सर्फेस, सो द होल प्रोसेस टेक्स अबाउट 4 more hours. Well, अभी जो है विक्रम वो 6 किलोमीटर दूर है मून से। श्रीजन स्टिल ऑन द लाइन विद अस। श्रीजन, ये जो है ये डिसेलरेशन, ये जो विजुअल्स अभी हम दिखा रहे हैं, उनकी जो डिसेंट की एक तो ट्रेजेक्ट्री है, एंड ऑफ कोर्स द स्लोइंग डाउन ऑफ द स्पीड, इट्स एब्सोल्युटली ड्रामेटिक, इजंट इट? यस, ऑफकोर्स, एकदम। अभी हमने जस्ट विजुअल देखा था कि 72 मीटर्स पर सेकेंड की वर्टिकल डिसेंट स्पीड थी, अभी हमने इसरो के रेडार इस पे आपके स्क्रीन पे देखा था, और इसको हमें लोअर करना है, इतना लोअर करना है कि 7 किलोमीटर पर घंटे की स्पीड पे आ जाइए। ये लोग तालियां बजा रहे हैं, इसका मतलब कि अब नेक्स्ट फेज भी, 3 फेज सक्सेस हो चुके हैं, अब 6 में से 3 हम सक्सेसफुली कर चुके हैं, इसीलिए तालियां बज। सो and another I think about 6 kilometers to go, 2.7 kilometers to go, it's right there on the screen, 2.7 kilometers to go, इतना ही अब 2 किलोमीटर हमें और नीचे जाना है। अब बहुत तेजी से हमें स्पीड कम करनी होगी इसकी, और ये वो फेज है देखिए कि अब वो अपना ग्राउंड सर्च करेगा, 2 क्रेटर्स के बीच में लैंड करना है उसको, वो अपना एग्जैक्ट जगह अलाइन करके
अब जो जेरी वॉज टॉकिंग अबाउट कि चार में से इंजन्स अब कटने शुरू होंगे, दो हो जाएंगे कुछ देर में, और उसके बाद उसको बैलेंस करते हुए वी हैव टू एग्जैक्टली लैंड एट द वेरी राइट स्पॉट. अब देखिए ये ट्रेजेक्टरी दिखा रहे हैं और अनदर 2 kilometers, दैट्स इट, इट्स अ फाइनल लेस देन 3 minutes रिमेनिंग. वी कैन ऑल काउंट इट डाउन, मे बी 100 seconds इन अ वाइल बचेंगे, कुछ सेकंडों का ये खेल बचा है. 300 meters अब दिखा रहे हैं हम, 300 meters पे आ गए. तो अभी हम कह रहे हैं 300 meters पे आने पे क्या स्पीड होगी अभी विक्रम की? आप कह रहे हैं 7 kilometers प्रति घंटा, 7 kilometers प्रति घंटा हमें एंड में लानी पड़ेगी, ये हमारा टारगेट है. अगर हम 18 तक ले आए तो भी चल जाएगा, लेकिन 7 kilometers प्रति घंटे की स्पीड पे हमें, हम कोशिश करेंगे कि दैट इज आवर आइडियल स्पीड टू लैंड एट. उस समय कोई भी डैमेज नहीं होगा, हम प्रेटी श्योर है. हालांकि हम 18 पे भी श्योर हैं, हम उसको लेके गए थे इतना मार्जिन ऑफ एरर कि अगर स्पीड 7 की जगह 18 तक चली जाएगी तो भी हम सक्सेसफुली लैंड कर जाएंगे. अब बहुत रैपिडली इस समय स्पीड कट रही होगी, दे वुड बी रिड्यूसिंग द स्पीड. अभी जो है यहाँ पे हम वर्टिकल स्पीड शायद बढ़ भी पाते हैं, 50 के आसपास दिखा रही है अभी वर्टिकल स्पीड, 50 meters per second की स्पीड से नीचे जा रहा है अब, बहुत तेज है. लेकिन अब रेट्रो थ्रस्टर्स लगेंगे और इसको, इसकी जो स्पीड है इसको एकदम से कटना शुरू कर देंगे और फिर इसको अलाइन करते हुए हमें एग्जैक्टली सही स्पॉट पर इसको लैंड करना है. आप देख रहे हैं टेंशन कितना ज्यादा है इस समय, टेंशन बहुत तेजी से बिल्ड हो रहा है बिकॉज़ ये लास्ट ओवर आ गया है, क्योंकि 1.5 मिनट दूर है हम, सिर्फ 1.5 मिनट दूर है हम विक्रम की लैंडिंग से. विक्रम अब जो है वो करीब 200 meters या अब तो 100 meters उससे भी कम हो गया, मैं देख रहा हूँ अभी भी 300 meters ही दिखा रहा है स्क्रीन पर और थोड़ा सा चिंता दिख रही है सबके चेहरों पर बिकॉज मेरे ख्याल में क्योंकि ये लास्ट कुछ मिनट है, ये लास्ट ओवर आ चुका है और वो टेंशन अभी बहुत ज्यादा है क्योंकि इसी समय इसके थोड़ा पहले ही इनफैक्ट बेरिशीट जो करके इजरायली सैटेलाइट था फरवरी में इसी फेज में इसी लैंडिंग के टाइम ही वो आउट ऑफ कम्युनिकेशन चला गया था और जब तक कम्युनिकेशन हम वापस लाए तब तक बेरिशीट इतना नीचे जा चुका था कि हम उसकी स्पीड को रिकवर नहीं कर पाए. लेकिन यहाँ पे कुछ चिंता दिखाना चाहूंगा लोगों को, वहाँ विजुअल्स जो हैं 1 मिनट से कम अब बाकी है, अब मिनटों से बात सेकंड में आ चुकी है, कुछ ही सेकंड में और सभी बहुत ही बेताबली, मतलब सब, एवरीवन इज गेटिंग अ लिटिल इंपेशिएंट, एंक्शियस, रेस्टलेस जेरी, बिकॉज़ वी विल नो इन अ फ्यू सेकंड्स. या दिस इज रियली, यू नो, द सेंसर्स आर लुकिंग डाउन देयर एंड इट्स ट्राइंग टू पिक दैट फाइनल लैंडिंग स्पॉट एंड फाइन ट्यूनिंग राइट नाउ. सो दिस इज, यू नो, I can't this even read really how critical. Much. It's just a few meters above the moon's surface now. Yeah. The South Pole surface. History to be made if Vikram can find that spot and just do a soft landing over there. Itihas banane wala hai ISRO yahan par. Aur jaisa ki aap dekh rahe hain, ab sab ne apne chehre, apne maathe jo apne haathon mein le liye, everybody's, they've got their heads in their hands now. Yeah, I see someone praying also, so that's a good sign. I'm praying right now. You know, this is critical and it's looking good. I don't see anyone, you know. We want to see some cheers out of Mission Control for sure. This is the moment of truth. Yehi hai wo ghadi ab. Kisi bhi second ab hame pata lag jayega ki Vikram successfully land hue hain moon ke south pole par. Aur agar moon ke south pole par, chand ke south pole par Vikram successfully land ho gaye, jaise hi hame ye lander ka message milega, उसी समय भारत इतिहास रचेगा. सभी के चेहरों पर थोड़े तनाव के क्षण, शायद आंकड़ों के निश्चितता के लिए हमें थोड़ी प्रतीक्षा करनी पड़ेगी. वडी विक्रम, कंफर्म स्टेशन कॉन्फिगरेशन फॉर रिसीविंग बोथ एस बैंड एक्स बैंड आर कॉन्फिगर्ड. सर सफर मैटर, वी आर नॉट रिसीविंग फ्रॉम मैड्रिड, एचबीके एंड मॉरिशस. लगभग 17 minutes 38 seconds व्यतीत हो चुके हैं और जब तक आंकड़े सामने नहीं आ जाते कुछ कहना मुश्किल है. हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी, उनके चेहरे पर भी उत्सुकता या आंकड़ों का इंतज़ार बिल्कुल साफ दिखाई पड़ा और मिशन के वैज्ञानिक आपसी डिस्कशन के बाद ही किसी निष्कर्ष पर पहुंचा जा सकेगा. ये जो आप ग्राफ अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये विक्रम डिसेंट ट्रेजेक्ट्री है, कैसे किस तरह से जो वर्टिकल एल्टीट्यूड था, जो ऊंचाई थी वो, और आंकड़े नीचे प्राप्त हुए उसके बारे में.
So Chairman ISRO just giving briefing to the Honorable Prime Minister of India. So looks like they are just looking at the flight data. All subsystems empty, orbiter operations are on. In fact, at the end of the fine braking phase, the Vikram lander should have been at an altitude of almost nearly 400 meters. And if you look at the plots, we are seeing that it has most reached close to a kilometer from the landing site. Pradhan Mantri ji, dheere dheere apne kaksh se niche utarke niche aate huye. आपको लाइव विजुअल्स नजर आ रहे हैं मिशन कंट्रोल से. अभी भी वहां पे कॉन्फर्मेशन नहीं आई है कि विक्रम ने सेफ लैंडिंग करी है या नहीं कर पाया है. श्रीजन अभी भी मेरे साथ हैं. श्रीजन, आप भी ये विजुअल्स देख रहे हैं. आई डोंट नो इफ यू कैन डीकोड दीज एनी मोर देन आई कैन. मुझे नहीं लगता कि जैसा कि जेरी बता रहे थे कि अभी इट्स टू प्रीमैच्योर टू से कि क्या हुआ है, मगर दो तीन सिग्नल्स हैं जो शायद वरीसम तो हैं. एक तो ये कि हम जब 330 मीटर पे थे तो सब कुछ स्क्रीन रुक गई थी, और हमारी उस समय भी जो वर्टिकल स्पीड दिखा रहा था वो 50 मीटर पर सेकंड दिखा रहा था, जो काफ़ी ज़्यादा थी उस समय के लिए. लेकिन उसके बाद भी रिकवर किया जा सकता था. ये अभी इसरो का ऑफिशियल घोषणा का हमें इंतज़ार करना चाहिए. रिगार्डलेस ऑफ जो भी होता है, कुछ भी होता है यहाँ पे, आगे अगले चंद मिनटों में हमें पता लग जाएगा. हम चांद के सबसे नज़दीक आज तक जो जा पाए थे भारतीय यान के साथ, हम गए. तो इसने जो हमने चेकलिस्ट देखी थी, 7 आइटम्स की चेकलिस्ट थी, 3 पे टिक लग चुका था और 4th पे टिक नहीं लगा था. तो जो भी हुआ, अभी क्रॉस नहीं लगा है, मैं कुछ नहीं कह रहा, लेट्स नॉट प्रीमैच्योरली मेक एन अजम्पशन. ओके, समथिंग्स हैपनिंग. सबसिक्वेंटली द कम्युनिकेशन फ्रॉम लैंडर टू ग्राउंड स्टेशन वाज लॉस्ट. द डेटा इज बीइंग एनालाइज्ड. Repeat, Vikram lander descent was as planned and normal performance was observed up to an altitude of 2.1 km. Subsequently, the communications from the lander to ground station was lost. The data is being analyzed. देखिए, जीवन में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, और जब मैं देख रहा था कि अब कम्युनिकेशन ऑफ हो गया है, तो मैं देख रहा था आपके सारे चेहरे एकदम से हो गए. लेकिन ये कोई छोटा अचीवमेंट नहीं है जो आप लोगों ने किया. देश आप पर गर्व करता है, और आपकी इस मेहनत ने बहुत कुछ सिखाया भी. और जैसा मुझे बताया सब साइंटिस्टों ने, कि अगर फिर से कम्युनिकेशन शुरू हुआ तो ये बहुत सारी चीजें हमें देता रहे. तो होप फॉर द बेस्ट. मेरी तरफ से आपको बहुत बधाई है, बहुत उत्तम सेवा की है आपने देश ने. आपने बहुत बड़ी सेवा की है विज्ञान की, और आपने बहुत बड़ी सेवा की है मानव जात की. इस पड़ाव से भी हम बहुत कुछ सीख रहे हैं. आगे भी हमारी यात्रा जारी रहेगी, और मैं पूरी तरह आपके साथ हूं. हिम्मत के साथ चले. और आप ही के पुरुषार्थ से फिर से देश खुशी बनाने लग जाएगा, मुझे विश्वास है. विश ऑल द बेस्ट. थैंक यू. और हम भी आपको इसी पॉजिटिव नोट के साथ छोड़ना चाहते हैं. एंड वी ऑब्वियसली वांट टू थैंक डॉक्टर जेरी लिनिंजर. यस, यू सेड एग्जैक्टली राइट. यू नो, इट हैज बीन अ प्रिविलेज टू बी हियर, एंड अगेन वेल डन. एंड आई विल से दैट विद ऑल सिंसियरिटी. यू आर डूइंग सिक्वेंशियल वेरी वेरी हार्ड थिंग्स. स्पेस इज डिफिकल्ट. It's going to be difficult for the foreseeable future. And you went through a lot of the sequences, and it looks like just at the very, very end, something went wrong. And my next thought, it's always bad to kind of be guessing what might have happened, but you need to have the lander, yeah, you know, communicating. And if it starts to tumble, you now lose that communication.
out at that point. And so that's a possibility too. But we'll know. But in any case, it's been wonderful being here, and the world still celebrates what's going on. I'm looking forward to the next year and seeing the data that the orbiter is downlinking and looking for water on that south part of the moon. And hopefully someday human beings will go there and we'll go take a look at what happened there. Yeah. And you know, we might even learn some at that point. We will. Well, Chandrayaan 3, that's what we're going to look for. Yes. And learn everything from Chandrayaan 2 and go to Chandrayaan 3. Mera naam hai Gaurav Kapoor. Bahut bahut shukriya aapka ek baar phir. Aapko ek positive note par chhod ke jaate hain. Thank you and good night. मुझे गर्व गर्व है हिंदुस्तान पर.